अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको बताते हैं एसी की लीकिंग कहाँ कहाँ से होती है और रिपेयरिंग कैसे की जाती है। यहाँ से भी है लीकिंग है और एक दूसरा यू है वो भी बताते हैं आप कहाँ से। ये ज़्यादा लीकिंग है और इससे बाद जो दूसरा है ना वो साथ वाला वो कम में गया, ये मेन ज़्यादा थी, वो दूसरे खुशक गए हैं। और ये जो जो अच्छा सर ये मेन है लीकिंग, और जो दूसरे हैं ना वो वाइट वाले वो खुशक के गए हैं। ज़्यादा जो लीकिंग थी वो थी, एक यू का था, दूसरा एक नॉर्मल था। ये एसी की किट जो है ना ये भी थोड़ी सी मसला आ रहा था, किट का भी आ रहा था और लीकिंग भी थी, इसकी गैस जो है ना वो ज़ाया हो गई थी। अब इसको करेंगे हम रिपेयरिंग, शॉप पे लाए हैं, रिपेयरिंग करके कस्टमर को इंशाल्लाह ताला ओके करके दे देंगे।